हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं दीपक समल और मेरे पास एक माइक्रोमैक्स का मॉडल है। देखिए, ये वाला मॉडल है माइक्रोमैक्स का। D303 मॉडल है माइक्रोमैक्स का। तो इसमें IM का प्रॉब्लम है, लिखा है इनवैलिड IM नंबर। देखिए यहाँ पर लिख रहा है इनवैलिड। ओके, तो IM कैसे चेक करते हैं मैं थोड़ा आपको बता दे रहा हूँ। *06#। देखिए आ रहा है अभी इनवैलिड IM नंबर। तो इसको कैसे रिपेयर करते हैं तो मैं थोड़ा इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। देखिए, तो आप जब फ्लैश फाइल डाउनलोड करते हैं तो मैं थोड़ा आपको ये फ्लैश फाइल दिखा दे रहा हूँ। जब आप कोई भी फ्लैश फाइल डाउनलोड करेंगे तो फ्लैश फाइल में D303 आप यहाँ पर देखिए, ये सब आप जब उसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो ऐसे सब आपका आएगा। ड्राइवर, फार्मर, SN राइट टूल और SP टूल। आप SP टूल में तो आप इसको फ्लैश करते हैं, SP टूल में जाकर आप इसको फ्लैश करते हैं। और एक है, देखिए यहाँ पर SN राइट टूल। तो ये टूल में हम IMEI को रिपेयर करेंगे। देखिए ये जो टूल है SN राइट टूल, तो इससे हम IMEI नंबर को रिपेयर करेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहले आप जो जो दिया हुआ है इसमें ड्राइवर वगैरह, सब ड्राइवर को पहले आप इंस्टॉल कर दीजिए। ड्राइवर को इंस्टॉल कर लीजिए क्योंकि ये ड्राइवर बहुत ज़रूरी है आपको IMEI नंबर राइट करने के लिए। तो पहले हम चलते हैं SN। आप फ्लैश करने के बाद ये IMEI नंबर बताता है इनवैलिड IMEI। तो यहाँ चलते हैं SN टूल में। तो यहाँ पर ये रहेगा USB विकम रहेगा और ये रहेगा आपका स्मार्टफोन। और यहाँ पर कर चलते हैं सिस्टम में, सिस्टम कन्फिगरेशन चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए IM में सिलेक्ट किया हुआ है आपका पहले से, ठीक है। तो उसके बाद चलते हैं यहाँ पर। देखिए आपको एक IM करना है या डुअल दोनों करना है। तो यहाँ पर आप कर लीजिए दोनों IM नंबर। तो यहाँ पर तो देखिए ये जो दोनों फाइल आपको देना है तो कैसे देना है आप देखिए। यहाँ पर आपको जो AP में जाएंगे तो यहाँ पर चलते हैं हम, जहाँ पर हमारा ई में सॉफ्टवेयर, जहाँ पर हमारा फ्लैश फाइल है, जहाँ पर आप उसको एक्सट्रैक्ट किए हैं, तो वहाँ से जाकर माइक्रोमैक्स D303 में फार्मर में आपको पहले सिलेक्ट करना है APDB को, ठीक है। देखा यहाँ पर लिखा है APDB। तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लीजिए और ओपन। और MD1 जो लिखा है यहाँ पर, तो आप इसको सिलेक्ट करके आपको लेना है BPLG फाइल को। तो इसको सिलेक्ट करके ओपन, तो इसको कर देना है सेव। ओके, तो अब जब यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे तो देखिए अभी IM नंबर 1 और IM नंबर 2 मांग रहा है। तो अच्छा, देखिए आपका मोबाइल के पीछे जो IM नंबर लिखा है, देखिए आपका मोबाइल के पीछे जो IM नंबर है, तो आप इसको यहाँ से टाइप कर लीजिए। IM नंबर 1 है 911। हो गया है IM नंबर 1। तो अभी हम चलते हैं IM नंबर 2 को दे देते हैं। ओके दोस्तों, जितने माइक्रोमैक्स मॉडल है, मीडियाटेक का प्रोसेसर है, इसमें CPU लगा है, तो आप सब में ऐसे ही इस तरीके से ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर कर लीजिए ओके। तो अभी आपको लगाना है, फ़ोन को कनेक्ट करना है। तो आप पहले इसमें बैटरी डाल दीजिए और बैक पैनल को आप लगाकर आपको कोई भी की नहीं दबाना है, ओनली आपको केबल को लगा देना है। देखिए अभी एंड्रॉयड लोगो में रुक रहा है, ये एंड्रॉयड लोगो में आपका रुकेगा। देखिए यहाँ पर ड्राइवर इंस्टॉल हो रहा है एंड मीडियाटेक का USB हिकॉम एंड्रॉयड कॉम 30 में। तो अभी चल रहा है प्रोसेसिंग। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, यहाँ भी फ़ोन में एंड्रॉयड लोगो में रुका हुआ है। तो अभी प्रोसेसिंग चल रहा है अभी।
तो फेल हो रहा है, लेकिन इसका मतलब हमारा थोड़ा ड्राइवर का प्रॉब्लम है। तो हम और एक बार ट्राई करते हैं। ओके, तो यहाँ पर कर लेते हैं USB कम ड्राइवर। तो पहले हम थोड़ा क्विट करके यहाँ पर और एक बार इसको ड्राइवर को दे देते हैं। तो हम और बैठकर ट्राई कर लेते हैं यहाँ पर एसेंट टूल में जाकर। करना है APDB ओपन, इसको करना है ये ओपन, सेव करते हैं स्टार्ट। तो अभी हम दे देते हैं IM नंबर। ये हो गया IM नंबर 1। तो अभी यहाँ पर लगाते हैं IM नंबर 2 को 91143। ओके, तो अभी यहाँ पर करते हैं ओके। तो यहाँ पर हम बैटरी डाल देते हैं इसमें, और पीछे वाला कैबिनेट देकर कोई कुछ भी की नहीं दबाना है, ओनली केबल को कनेक्ट करना है। देखिए अभी चल रहा है, देखिए अभी हो गया है पास। ओके दोस्तों, तो अभी यहाँ से हम केबल को हटा लेते हैं और एक बार बैटरी निकाल कर बैटरी डाल देते हैं, और अभी सेट को करते हैं हम ऑन। इसका डिस्प्ले थोड़ा टूटा हुआ है, इसलिए सॉरी। तो यहाँ पर इसका पैटर्न को खोल लेते हैं, और एक बार ओके पैटर्न खुल चुका है अभी। तो अभी चेक कर लेते हैं स्टार हाच 06 हाच में, देखिए अभी सक्सेसफुली इसमें IM नंबर लग चुका है। ओके दोस्तों, थैंक यू इस वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए, और आप ऐसे भी माइक्रोमैक्स का या फिर जितने की मीडियाटेक का प्रोसेसर है आप सब में ये इस तरीक़े से आप IM नंबर को रिपेयर कर सकते हैं। और जिसका इनबिल्ट IM नंबर बता रहा है, तो आप ये वाला जो पीछे का जो IM लिखा है होता है फ़ोन के पीछे, तो आप उसको दे सकते हैं। अगर आप कभी भी आप IM नंबर चेंज मत करिएगा, क्योंकि ये इलीगली होता है। ओके दोस्तों, थैंक यू वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।